intro. सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल प्ले फॉर यू। और आज हम खेलने वाले हैं ग्रैनी चैप्टर 2। जिसने भी मुझे सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और ये अभी मैं सो के नहीं बेहोश हो उठा हूँ शायद। मैंने ऐसे खेला हुआ है बहुत बार, तो मैं तो ऐसे इजी मोड पे खेल रहा हूँ, मेरे लिए तो एक्सट्रीम ही है वो। तो सबसे पहले मैं जाऊँगा ऊपर, पेंटिंग या जो भी उसको गिरा के मैं घर में छुप जाऊंगा। ये गिरा दिया, ये छुप जा। ओ भाई साहब, ग्रैनी अभी बस आई। दादी चली भी गई। निकलूँ क्या बाहर? नहीं यार, अभी नहीं निकलूँगा। ओ सही सही। और दादा भी अब ऊपर आएगा ही, रेडियो बजाते हुए। और ओ भाई, दादा भी गया। बस दादी भी अब जा रही है। अब निकलने का टाइम आ गया है। सबसे पहले सोच रहा हूँ मैं अब निकल ही जाता हूँ। हाँ मैं जा रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ निकल जाऊँ, कोई नहीं है। चल भाई फिर निकल फटाफट। ओ भाई, दादा ने देख लिया। ओ भाग भाग भाग। कर लिया दरवाजा। ओ भाई बाय बाय दादाजी, गेट बंद करो। अब सामान ढूंढो यार, कुछ इसमें तो हाँ कुछ होगा ही नहीं। स्टन गन इसमें मिल गया है बस। और ये ओ मिल गया। अब क्या, अब तो कुछ नहीं, अब तो आराम से पहले जाऊंगा। पहले मारूंगा ग्रैनी को, दादी को, फिर मारूंगा दादा को। दोनों को मारना है उसमें। क्या करूं? ओहो, पैडलॉक की हुआ। नहीं हो रहा। ओहो ओहो, हट जा यार। पहले चलते हैं, अभी कुछ सामान वामान ढूंढना है। देखते हैं किसमें क्या मिलेगा। दादा तो आएगा नहीं शायद। अभी रेडियो बजा देते हैं। देखते हैं तो सामान वामान ढूंढता हूँ। इसमें कुछ नहीं है। इसमें भी कुछ नहीं। इसमें भी कुछ नहीं। सीटी है। अच्छा हेलीकॉप्टर मैंने ले लेता हूँ उसको, वरना हेलीकॉप्टर उड़ेगा कैसे। कुछ यार बस खाली है, इसमें तो कुछ काम का ही नहीं। इसमें क्या है? रेंच भी फिलहाल काम का नहीं है कुछ यार, कुछ काम का है ही नहीं पूरे इसमें। सिटी यार, मैं क्रोबार लेके देखता हूँ क्या मिलेगा डब्बे में। बॉक्स में सरप्राइज देखते हैं फटाफट। कटिंग प्लायर्स यार। और दादी आई और ये पुचुक सूट से पट। दादा भी आ रहा है और ये पट से आया। चलो यार, पहले से चाय भी लेते बुड्ढे से। हट जा, ओ हट जा यार, और हट जा बुड्ढे। अरे यार, ये आ गई चाय। खोलो दरवाज़ा फटाफट। ये खुल गया दरवाज़ा। डोर हैंडल किस काम का। अब यार चूँकि मुझे भी हेलीकॉप्टर
की चीज़ें मिल रही है तो मैं सोच रहा हूँ आज हेलीकॉप्टर स्केप ही किया जाए, क्योंकि मतलब सामान मुझे हेलीकॉप्टर स्केप का मिल रहा है पूरा का पूरा। तो पहले क्रोबार लेके नीचे चलते हैं, देखते हैं क्या है। स्पार्क प्लग किसी काम का नहीं। डक्ट टेप वैसे काम का यार, ये तो कुछ हो जाएगा। ये ले लिया मैंने डक्ट टेप। इसमें कुछ रहता है ड्रॉर में? कुछ नहीं, कुछ भी नहीं, इसमें कुछ नहीं है हमेशा की तरह। इसमें क्या है? ओ, हेलीकॉप्टर की। चलते हैं, देखते हैं चल के क्या क्या और कुछ मिल सकता है कि नहीं। पहले तो इसको मैं लगा दूँ अपनी जगह ठिकाने। टेप को भी फेंक देता हूँ घर में। बंदूक लेके फिर मैं जाऊँगा अपनी गुफा में ग्रैनी को मारने। तो पहले ऊपर एक बार देख लूँ क्या मिलता है। ऊपर एक दो चीज़ें काम की चीज़ मिल जाती है, जैसे गैसोलीन या और भी एक दो। वैसे बोट की तो मुझे वो क्या बोलते हैं, हेलीकॉप्टर की तो मिल चुका है। इसमें तो खैर कुछ मिलेगा नहीं। हेलीकॉप्टर मैनुअल मिलता जो मुझे ऐसे ही पहले मिल चुका है। कुछ नहीं। वेपन की भी मेरे कुछ काम का ही नहीं है, क्योंकि मेरे पास स्टन गन है, मेरे लिए काफ़ी है। दादी आई और ये पुचुक भाई, फिर से अब दादा को ही मारना है बस। आजा आजा, ओह आजा पुचुक। ये पहले यार हट जा यार, हट जा। ले लिया। फिर से अब सामान वामान एक दो ठिकाने लगाने पड़ेंगे, मतलब रखना पड़ेगा फिर से। ये फ़ोटो एक मिल गई हेलीकॉप्टर की, सब मिल गया काम की चीज़। इसमें क्या है? बोट की होगा शायद। हाँ बोट की है, कुछ नहीं। ठीक है, इसमें फ़ोटो हो सकता है यार, इसमें गुफा में नीचे की तरफ। हाँ है, इसको भी लेता हूँ जाके। पहले यार मुझे जाना पड़ेगा जल्दी से फ़ोटो फेंकने, मतलब रूम में फ़ोटो रखने। मैं जाऊँगा, पहले फ़ोटो रख देता हूँ। यार ये दरवाज़ा खोल देता हूँ अंदर से, काम आएगा ये। अब चलो नीचे। फ़ोटो की एक बार मुझे और ग्रैनी और ग्रैंडपा दोनों को मारना पड़ेगा, ताकि मतलब फिर से मैं काम मेरा थोड़ा सा आसान हो सके। तो पहले चलते हैं। फ़ोटो वोटो तो रख दी, ये फ़ोटो भी अब ले ही लेता हूँ। आजा आजा, आ गया। चलो भाई भागो अभी स्पीड में, बिल्कुल बुलेट ट्रेन की तरह। फिर यार मैं गुफा में जाऊँगा, मारूँगा बुढ़िया बुड्ढे को। आजा आजा ग्रैनी। और फिर ये पट से हेडशॉट नहीं, कमर शॉट। हटे जा यार। अब ये दादाजी भी आएंगे इधर कहीं से, मेरे पत्नी को मार दिया। आजा फिर। और ये पट से चेस्ट शॉट। हाँ चेस्ट पे लगा है, पेट पे मतलब। हट जा यार, अब तो सही है, अब तो सारे सामान आ गए। अब मैं आराम से अपना बोट की जो भी है, मतलब वो बोट की नहीं यार, बार बार मैं गलत बोल देता हूँ, हेलीकॉप्टर की लेके अब मैं भागूंगा। सब कुछ तो यार आई थिंक मैंने जमा कर ही लिया है। ग्लास यूज, 3 फ़ोटो और भी। मैं कटिंग प्लाइस भी रख देता हूँ, क्या पता काम आया है। जंजीर तंजीर में पता नहीं कुछ हो, क्या पता। मैंने वैसे सारे सामान तो ले लिया है हेलीकॉप्टर से रिलेटेड। गैस और ऊपर ही है। चलो ठीक है यार, सब कुछ तो सही है। इसको भी रख दो अब। या फटाफट अपना स्टन गन ले लो, लेके भागो। यार 2 ही फ़ोटो हुई है क्या? फ़ोटो 2 ही लग रहा है मुझे। आई थिंक मैंने एक फ़ोटो अपना कहीं पर गिरा तो नहीं दिया ना।
देखना पड़ेगा यार। 2 फोटो है, 3 फोटो पता नहीं क्या फोटो यार। यहाँ पे मैंने कहीं गिराया था क्या, पता नहीं यार। शायद तीनों फोटो रख लिए मैंने, एक बार जाके देखना पड़ेगा। और ये तीनों, हाँ 3 फोटो है। हाँ है, उधर भी एक। चलो यार, जान में जान फोटो रख दो सब, बस अब ऊपर पहुँचाना। और ये अब आ गया। अब सारी चीज़ें रखने लास्ट में, लास्ट वीक फाइनली। चलो कंप्लीट, सारा सामान ऊपर आ गया है। पहले फ़ोटो लगानी है हमें। ये गया, चलो दादाजी जय। चलो हो गया, फ़ोटो का काम हो गया। अब बस स्टन गन लेकर शॉट लगाने तीनों। लॉलीपॉप जैसा मतलब कुछ निकलता है, उसको बस मारना है। मेरा एम अच्छा है वैसे, मैं जल्दी ख़त्म करूँगा। अबे यार कोई नहीं, जय। ओ हो गया, एक और हेडशॉट मारना पड़ेगा, लग नहीं रहा यार। इस बार लगेगा, बट से हेडशॉट लगा। ये तो 1 मिनट, अरे यार। और ये गया फाइनली गया। इसको फेंक दो, ग्लास शूज़ लेके आओ फटाफट से। अब जल्दी यार, जल्दी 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 जल्दी। जल्दी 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 लगा दो ग्लास शूज़, बस लग गया। अब भागो, चलो यार जल्दी से फटाफट। पीछे से कुंडी खोल लेते हैं हम। ये क्या दरवाज़ा यार, सामान जल्दी लगाना पड़ेगा। गैसोलीन, चलो यार पहले फ्यूल व्यूल भर देते हैं, गैस वैस मतलब डीजल पेट्रोल जो भी लगता है हेलीकॉप्टर में। जल्दी जल्दी हटे बस। ये हो गया। चलो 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 हो गया। इसको फेंक दो यहीं पे। चैनल को भी तो प्रमोट करना है, जस्ट फॉर यू, तो सिर्फ तुम लोगों के लिए गाइस। एक बम उछालूँगा मैं, जस्ट फॉर यू, जस्ट फॉर यू, प्ले फॉर यू। यार मैं भूल जाता हूँ थोड़ा सा, सॉरी इसके लिए। टेप आजा, हेलीकॉप्टर को चिपका देते हैं। ऐसे यार टेप से कैसे चिपक जाएगा हेलीकॉप्टर का पंखा, जो भी है ख़त्म, टेप ख़त्म। एक बारी और मन कर रहा है मेरा दोबारा, एक बारी और प्ले फॉर यू, इसलिए तुम्हारे लिए गाइस एक और बम। अच्छा यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि और अच्छी वीडियो आए। वैसे मैं शुरुआती वीडियोस को मुझे एडिट करना नहीं आता, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत होगा, इसके लिए सॉरी। और अब इंजन स्टार्ट फाइनली। बाय बाय दादा एंड दादी जी, दोनों को बाइक होने का टाइम आ गया है और इधर से निकलने का समय आ गया है। उड़ भाई उड़ जा। हाँ चलो, वो दादा दादी दोनों आए देखने। बाय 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 दोनों दादी एंड दादा, बाय। हेलीकॉप्टर स्केप हो गया गाइस हमारा। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन